अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू रमज़ान कम्युनिकेशन चैनल। गाइस एक मोबाइल का पिन ख़राब है, मैं दिखाता हूँ आपको। ये है गाइस रियलमी नार्ज़ो 20A। इसमें गाइस ये देखिए छोड़ रहा है, पकड़ रहा है। अभी देखिए गाइस स्लो चार्ज होगा, 0.78 ऐसे करके हो रहा है। इसको भी रिपेयर करेंगे गाइस। गाइस अब इसको निकालेंगे, मैंने पतरा उतरा ढक लिया है। गाइस सबसे ज़्यादा मेरे को ये वाला लगाने में मज़ा आता है। ये देखिए निकल गया। गाइस दूसरा वाला लगाएंगे, नया वाला। थोड़ा गरम करेंगे गाइस। चिपक गया गाइस। गाइस उस साइड में सोल्डिंग आयरन लगाएंगे। तो गाइस मैंने दूसरा पिन लगा दिया है, ये देखिए। अब गाइस में 1.0 हो रहा है गाइस। तो अब गाइस इसको फिटिंग करेंगे।